নজর রাখবো পরবর্তী সংবাদে ধলাই জেলা শাসকের কনফারেন্স হলে আজকে বন্যা পরবর্তী পরিস্থিতি সম্পর্কে বিশেষ পর্যালোচনা বৈঠকের আয়োজন করা হয় কি কি ক্ষতি হয়েছে সম্পর্কে এবং তার পাশাপাশি আজকের এই বৈঠক বৈঠকে উপস্থিত ছিলেন ধলাই জেলার পক্ষ থেকে বিশেষ করে আজকের এই বৈঠকে পৌরহিত করলেন পূর্ত স্বাস্থ্য এবং পরিবার কল্যাণ দপ্তরের সচিব কিরণ গিত্তে বৈঠকে অন্যান্যদের সাথে ছিলেন ধলাই জেলার জেলাশাসক সাজু ভাইদের থেকে শুরু করে तो धिकारिका की पर उठे आसते आज के बैठक पॉट होल्स है हाईवे में अभी अगरतला से इसी रोड से आया हूँ तो इसमें भी अभी बारिश कम हुई है तो ये सभी पॉट हम लोग बनेंगे पूरा करेंगे रिपेयर करेंगे अभी भी कई कई रिपेयर करने काम बाकी है रोड में से कमलपुर इस रोड में काम चालू है और काम चालू होता है तो कुछ तकलीफ तो लोगों को होती है फिर भी जहाँ जहाँ ब्रिज का कलोड़ का काम चालू है उसमें चाहे अप्रोच रोड हो या एक बाईपास हो या लोगों को कम से कम एक लेन में चलने के लिए तो मैं अभी इस रोड में जाऊंगा आप भी मेरे साथ चलिए तो हम उस रोड में जाके देखेंगे कि पब्लिक को एक तरफ रोड का काम भी चालू रहेगा और दूसरी तरफ पब्लिक को भी आने जाने के लिए सुविधा हो हिसाब से काम करेंगे ये रोड बहुत सालों से जब मैं यहां डीएम था तब से लेके इस रोड में काम नहीं हुआ तो हम लोग इसको वक्त वाइड कर रहे हैं एक लेन था अभी वक्त डेढ़ लेन कर रहे जो पावने चार मीटर था उसको हम साढ़े पांच मीटर कर रहे हैं, तो हैं। फिर उसका और प्योर शोल्डर होगा तो रोड वाइडनिंग का जब काम होता है तो इलेक्ट्रिक का पोल या ड्रिंकिंग वाटर का लाइन या कुछ गाज भी इसके अंदर आता है इसका भी शिफ्टिंग का काम चल रहा है ये भी काम के लिए राज्य सरकार ने मंजूरी दी है जब ये रोड का काम सेंक्शन हुआ था तब इसमें ये जो इलेक्ट्रिक पोल और ड्रिंकिंग वाटर लाइन और जो फ्रीज है इसका उसमें इस लिमिट में नहीं था तो राज्य सरकार ने अतिरिक्त चौदह करोड़ रुपया इसका सैंक्शन किया है वो भी हम जाके काम देखेंगे আপনারা সংশ্লিষ্ট বিষয় সম্পর্কে আজকের বৈঠক নিয়ে বক্তব্য ইতিমধ্যে আহ কিরণ গিত্তে তিনি জানিয়েছেন বন্যা পরবর্তী পরিস্থিতিতে যাবতীয় যা যা ক্ষেত্রে ক্ষয়ক্ষতি হয়েছে তা উন্নয়নের জন্য কাজ শুরু হয়ে গেছে তার জন্য দপ্তর কাজ করছে এমনটাই জানিয়েছেন কিরণ গিত্তে ছোট্ট একটা বিরতির পর ফিরে আসবো সঙ্গে থাকুন